जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हो? जैसे कि आप सब देख ही रहे होंगे, मतलब एनटीपीसी का रिज़ल्ट भी मतलब आने को है। अफवाह तो यही फैलाई जा रही है कि मतलब रिज़ल्ट दो चार दिन में आएगा। पर जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, जैसा कि मुझे लगता है कि मतलब रिज़ल्ट अभी आने की कोई संभावना नहीं है, कम से कम 1 महीना तक। अब इसके पीछे मैं मतलब थोड़ा डिटेल में जाऊंगा। वीडियो में हो सकता है थोड़ा लंबा जाए, पर लंबा तो मैं जाने नहीं दूंगा। मतलब 10-15 मिनट हो सकता है कि चला जाए। तो इसके पीछे रीज़न ये है कि अगर एनटीपीसी का रिजल्ट अभी 2-4 दिन में आता है तो मतलब उन्हें उन्हें मेरे हिसाब से हो सकता है कि मतलब दिक्कत आए। दिक्कत इसलिए आएगी अगर बाई चांस अभी 2 या 3 दिन में रिजल्ट आ जाता है। जैसे 15-16 जुलाई को कह रहे हैं कि एनटीपीसी का रिजल्ट हो सकता है कि जारी हो जाए। तो अगर वो जारी कर देते हैं रिजल्ट, तो जारी कैसे करेंगे? पहले तो उन्हें मतलब ये है कि लेवल 6 का ही रिजल्ट निकालना पड़ेगा, ताकि वो पोस्ट प्रेफरेंस ऊपर से भरे। अगर वो लेवल 5 का रिजल्ट पहले निकालते हैं, बाई चांस 15 को निकाल दिया, कल ही निकाल दिया या परसों ही निकाल दिया, तो उनके जो रोल नंबर है वो रिपीट हो जाएंगे। क्योंकि अगर वो पहले 5 का निकालते हैं तो उसमें नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट है, टाइपिंग वाली पोस्ट है। अगर फिर भी वो 5 वो मतलब पहले ही निकालते हैं, सी बेड से पहले ही निकालते हैं, तो जो टाइपिंग वाला बच्चा होगा और नॉन टाइपिंग वाला बच्चा होगा, तो क्या नॉन टाइपिंग वाले बच्चे को भी वो टाइपिंग कराएंगे? अगर परसों आया रिजल्ट, कल आया रिजल्ट, इस हिसाब से तो उन्हें मतलब टाइपिंग कराना ही पड़ेगा। पर लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो टाइपिंग मतलब कराएंगे उसमें। तो ये खास रीज़न तो ये हो गया है कि मतलब पहले वो लेवल 6 का ही रिज़ल्ट निकालेंगे। और दूसरा रीज़न ये है कि मतलब उन्हें अगर वो लेवल 6 का रिज़ल्ट निकालते हैं तो उन्हें आसानी होगी कि वो ऊपर से, यानी कि जो घटता क्रम है, वो ऊपर से नीचे को लाएंगे रिजल्ट भरते हुए। और उन्हें मतलब उस चीज़ में सुविधा भी मिलेगी, जो मुझे अपना एक्सपीरियंस लग रहा है। बाकी तो मतलब वही जाने डिपार्टमेंट क्या होता है क्या नहीं होता। तो जैसे उन्होंने मतलब आगे अभी 30 जुलाई को सी बेट होने वाला है, तो सी बेट के कम से कम 8 से 10 दिन बाद वो सी बेट का रिजल्ट निकालेंगे। जिस हिसाब से वो मतलब प्रोसेस रेलवे का चल रहा है, तो 8 से 10 दिन, यानी कि मान के चलो कि आप 8 तारीख या 10 तारीख को सी बेट का रिजल्ट आता है। उसके बाद जो टाइम लगेगा उन्हें मेडिकल के लिए बुलाएंगे, क्योंकि तो 8 से 10 दिन बाद तो उसका रिजल्ट निकालेंगे सी बेट वाला। उसके बाद वो 8 से 10, मुझे लगता है इतना ही दिन लगने वाला है, 8 से 10 दिन। वो मेडिकल के लिए मतलब जो सी बेट क्वालिफाई किया होगा 1:1 के रेशियो में बुलाएंगे वो मेडिकल के लिए। तो अगर उन्होंने बाई चांस कोई बच्चा फॉल्ट पाया जाता है मेडिकल में, तो उसके जगह जो सी बेट क्वालिफाई किया होगा उससे बुलाएंगे वो फिर से, ताकि जो मेडिकल में बच्चा फेल हुआ होगा वो बाहर होगा, और जो सी बेट में क्वालिफाई दूसरा बच्चा होगा उसे वो मेडिकल के लिए बुलाएंगे। इस हिसाब से वो पहले लेवल 6 के लिए मतलब 6 का ही रिजल्ट पहले घोषित करेंगे, जब तक कि लास्ट तक लेवल 6 का रिजल्ट घोषित ना हो जाए। क्योंकि ये भी मेन फैक्ट है एक है, क्योंकि इससे भी कोई भी बच्चा मतलब लेवल 5 में रिपीट नहीं होगा। अगर बाई चांस उन्होंने अभी निकाल दिया तो मुझे लगता है कि जो मतलब खुद का एक्सपीरियंस है, सारे बच्चे मतलब रिपीट हो जाएंगे और सारा सिस्टम उनका उलट पुलट हो जाएगा। तो दूसरा रीज़न ये बताया मैंने। अगर वो इसी हिसाब से चलते हैं, जो मुझे मेरा अपना एक्सपीरियंस लग रहा है, तो यानी कि 20 तारीख के आसपास वो मतलब मेडिकल उनका क्वालिफाई हो जाएगा। और उसके बाद उनका मतलब जो भी होगा आगे ज्वाइनिंग का प्रोसेस होगा, वो मतलब उनके ऊपर डिपेंड करता है कि साथ में बुलाता है कैसे बुलाता है। वैसे मेरे हिसाब से तो उन्हें बुला लेना चाहिए, क्योंकि मतलब ये तो रीजन बाई है। कोई बच्चा कह रहा है कि मतलब अभी गुवाहाटी रीजन का भी मतलब उन्होंने वो एग्ज़ाम डेट जारी कर दिया है कि उसी के बाद ही मतलब वो लेवल 5 का रिजल्ट जारी करेंगे। तो मुझे ऐसा भी नहीं लग रहा है, क्योंकि इस बार जो पेपर हो रहा है वो रीजन वाई हो रहा है। तो रीजन वाई से उन्हें मतलब कोई दिक्कत नहीं है इसमें, कौन कब मतलब कहाँ का रिजल्ट पहले आ जाता है। तो ये बात हो गई। तो इसी कारण मुझे लगता है कि कम से कम जो ये रीजन है
ये कम से कम मतलब जो रिजल्ट है ये लेवल 5 का, वो कम से कम 20 से 25 अगस्त तक ही जाएगा। जो मुझे खुद का एक्सपीरियंस लग रहा है कि कोई भी मतलब कैंडिडेट ये ना सोचे कि ये तो मतलब ज़्यादा ही फेंक रहा है। तो भाई अपना अपना कारण है, तुम भी बना सकते हो, मैं भी बना सकता हूँ, पर लेकिन जो मुझे खुद का एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैं कम से कम 1 महीने से ट्राई कर रहा हूँ कि मतलब क्या होगा क्या होगा, पर लेकिन जब तक उन्होंने कुछ निकाला नहीं तब तक कुछ होगा ही नहीं। तो ये रीज़न है कि मतलब 20 से 25 अगस्त तक लेवल 5 का रिजल्ट मतलब आ सकता है, नॉन टाइपिंग वाला। वो भी पहले नॉन टाइपिंग वाला आएगा। जिस भी कैंडिडेट के बच्चे मतलब ये है कि नॉन टाइपिंग क्वालिफाई होगा उनके लिए आएगा। तो पहले नॉन टाइपिंग वाली आएगा, और उसके ही बाद कम से कम 1 से 1.5 महीना के लिए जो बच्चा टाइपिंग के लिए मतलब रिजल्ट तो साथ ही आएगा, जो मतलब अभी मतलब लेवल 5 का मतलब 20 अगस्त के लिए मतलब 20 अगस्त के आसपास आएगा या 25 अगस्त का, जो भी आएगा मतलब यही। तो उसी में ही बच्चा मतलब टाइपिंग के लिए क्वालिफाई होगा। तो उसके कम से कम 1 से 1.5 महीने बाद, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, 1.5 महीने तक टाइम देंगे वो। तो ये है कि 5 से 10 अक्टूबर तक वो मतलब अपना टाइपिंग करवा लेंगे, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। तो ये है कि और आप क्या बोलें आगे, मतलब ये कि आप टाइपिंग करते रहिए, जो बॉर्डर पे है वो भी मतलब एकदम से टाइपिंग रेडी रखिएगा, ताकि मतलब आगे कोई दिक्कत ना आए। तो जैसे पता है कि मतलब टाइपिंग उसके बाद ही होगा, जैसे रिजल्ट आ जाता है उसका 1 से 1.5 महीना, 1.5 महीना मान के चलो कम से कम। तो टाइपिंग आप अपना मतलब तैयार कर सकते हैं तब तक। टाइपिंग उतना मतलब है तो ईजी ही है, पर लेकिन जो स्पीड वहाँ मांगता है और जो एग्ज़ाम का माहौल होता है वो बहुत ही मतलब डरावना सा होता है। क्योंकि मैं खुद भी 2 बार CHSL की टाइपिंग दे चुका हूँ, और उसमें जो है मैं एक बार बाहर हो गया था और दूसरी बार तो क्लियर हो गया था, लेकिन लास्ट में मतलब नंबर से बाहर हो गया था। इस हिसाब से मतलब मुझे लगता है कि वो वहाँ तो स्पीड भी 35 की मांगता है, पर लेकिन वहाँ एडिटिंग का बटन काम करता है। तो यहाँ पे तो मतलब रेलवे में ऐसा कुछ नहीं है कि एडिटिंग का बटन काम करे। यहाँ जो एक बार गलती हो गया वो हो गया, वो मतलब फिर से एडिट नहीं कर सकते इसमें। तो इसमें मतलब मुझे लगता है कि इसमें कुछ ज़्यादा ही बवाल है, खतरा इसमें बहुत है। तो मतलब मैं भी अभी मतलब टाइपिंग कर ही रहा हूँ। आप मेरा एक्सपीरियंस देख सकते हैं कि मैंने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो मतलब पहले ही डाल चुका हूँ। उसमें मेरा स्पीड कम से कम, स्पीड की बात करें तो 40 से 42 के आसपास आ रहा था, और एक की बात करें तो 95 के आसपास आ रहा था। तो मुझे तो खुद भी डर लग रहा है कि कहीं मैं लुढ़क ना जाऊं, पर क्या करें, जो भी होगा वो तो मतलब एग्ज़ाम में देखा ही जाएगा। आगे हम अभी जो बच्चे सीबेट की तैयारी कर रहे हैं, जी जान से लगा दीजिए उसमें। क्योंकि मेरा भी अभी 30 को मतलब सीबेट है, तो मैं भी मतलब 1 से 2 3 कभी 4 4 सेट डेली ही मार रहा हूँ। देखते हैं क्या होता है। और मेरा जो मैंने आज शायद स्कोर भी शेयर किया था, देख सकता है। अगर मेरा कोई मतलब स्कोर जानना चाहता है लेवल 6 में, तो मेरा स्कोर है 67.79, यानी कि 67.67 के बीच मतलब मान सकता है। और कैटेगरी बोले तो ST है, और मेरा जॉन है मुंबई जॉन। तो मैं यहाँ से देखते हैं आगे क्या है, क्या हो सकता है। और जो मतलब वहाँ से कटअप गया है वो गया है 54.91 कटअप गया है। तो मुझे लगता है 12 से 13 नंबर में मेरिट से ज़्यादा हूँ। अगर सीबेट अच्छा जाता है तो मतलब मैं हो भी सकता हूँ क्वालिफाई, हो भी नहीं सकता। वो तो अब बच्चों के ऊपर डिपेंड करता है कितने बच्चे कितना अंक लाया होगा। तो यही बात करनी थी। और जो बाकी है कि रिजल्ट की जो डेट आएगी, वो जो मेरे हिसाब से लग रहा है वो वही है 20 से 25 अगस्त। तो मतलब मेरा एक्सपीरियंस तो यही कहता है। बाकी सब आप जो अगर किसी को मतलब नंबर पूछने हैं मेरे लेवल 5 में, तो मेरा नंबर है 74.667। और कैटेगरी बोले तो ST है। अब देखते हैं क्या होता है कि होता है नॉन टाइपिंग के लिए या फिर टाइपिंग के लिए बुलाता है। तो वैसे मैं टाइपिंग तो कर ही रहा हूँ, अगर नॉन टाइपिंग में नंबर नहीं आया। तो इस वीडियो को मतलब अगर किसी को फिर भी लगता है कि मतलब रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई मतलब
सही से जानना चाहता है तो मतलब कमेंट में अपना कमेंट ज़रूर लिख दीजिए, ताकि मतलब उसका कोई डाउट हो तो उसे मतलब मैं क्लियर कर सकूं। बाकी सब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।